अरे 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 ये जेसीबी कहाँ जा रहा है। अरे यार यहाँ तो मिट्टी के अंदर बहुत सारे खिलौने फंसे हुए हैं। तो चलो यार हम इनकी मदद करते हैं। यहाँ पर तो टैंक भी है। तो चलो भाई बुलडोज़र अभी यहाँ पर से सारी मिट्टी को हटा दो, क्योंकि तभी तो हम यहाँ पर इन सभी खिलौनों को बचा पाएंगे। तो चलो यार मिट्टी को हम जल्दी जल्दी हटा देते हैं। हाँ यार पीछे वाले ढाबे की मदद से हम इसे जल्दी आसानी से हटा सकते हैं। तो मिट्टी को हटाने का काम अभी स्टार्ट हो चुका है। तो यार मिट्टी को जल्दी जल्दी हटाकर और हम इन सभी खिलौनों को बाहर निकाल लेंगे। और बाहर निकालने के बाद में हम इनके साथ में घूमने भी जाएंगे। तो चलो भाई अभी इन सभी मिट्टी को आगे से हटा देते हैं। अरे यार बुलडोज़र कितनी मेहनत कर रहा है। वो यार अभी तो पर और भी मिट्टी बाकी बची हुई है यहाँ पर। तो चलो भाई हम इन्हें भी हटा देते हैं, जो कि यहाँ पर मिट्टी बच रही है, क्योंकि हमें यार सभी मिट्टी को हटाना होगा तभी हमारा काम पूरा हो पाएगा। तो चलो चलो यार अब हमने सारी मिट्टी को हटा दिया है। तो चलो इन्हें थोड़ा साइड में कर देते हैं। और अब बारी है बुलडोज़र की। नहीं अभी तो यार और भी मिट्टी बची हुई है ऊपर की तरफ। तो चलो भाई इन्हें भी हटा देते हैं हम यहाँ पर से। यार अभी तो और भी मिट्टी बची हुई है। तो चलो भाई हटा दिया है हमने इसे भी। अरे बुलडोज़र यार तुम कहाँ पर जा रहे हो। पहले हम ये सामने की मिट्टी को हटा दें, उसके बाद में तुम्हें हमारे घर पर लेकर जाएंगे। अरे ये बुलडोज़र यार कहाँ जा रहा है, क्यों पलटने को तैयार हो रहे हो। तो देखो ये है हमारा बुलडोज़र, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा है। और ये है फिर टैंक, देखो कितना शानदार टैंक है। तो यार और अब आने वाली है बस, जो कि बहुत ज़्यादा शानदार है। तो ये आ चुकी है अब हमारी बस। तो यार यहाँ पर बस तो बहुत ज़्यादा अच्छी है। अरे ये बुलडोज़र कहाँ पर जा रहा है यार, ये बुलडोज़र। अरे यार ये मिट्टी के नीचे कौन दब रहा है, ये तो एक मिनी बुलडोज़र है। तो चलो भाई इसे बाहर निकालते हैं। तो भाई बुलडोज़र आप अपने दोस्त बुलडोज़र की मदद करो। हाँ पहले यहाँ से मिट्टी हटाना स्टार्ट करो। चलो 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 यहाँ से मिट्टी को सारी की सारी मिट्टी को हटा दो। और जो ऊपर वाली ये जो चट्टान है इसे भी हटा दो भाई, सारी की सारी मिट्टी को। क्योंकि जब आप मिट्टी हटाओगे जब तो हम, हाँ यार इस पीछे वाले झाबे की मदद से आप इस सभी मिट्टी को हटा सकते हो। तो भाई पहले इस ऊपर वाले पत्थर को हटा लो। हाँ ये ऊपर वाले पत्थर को हटा लो अच्छी तरीके से। और ये वाले पत्थर को भी हटा लो। अरे हाँ यार अब तो बुलडोज़र चमकने लगा है। अरे भाई बुलडोज़र तो अब चमकने लगा है। इन पत्थरों को सभी को हटा देंगे तो हमारा बुलडोज़र बाहर निकल सकता है। तो चलो भाई इन सभी पत्थरों को हम हटा देते हैं जो भी हमारे बुलडोज़र के ऊपर है। तो भाई अब हमारा बुलडोज़र यहाँ पर अच्छी तरीके से चमकने लगा है। तो यार अभी यार पहले इन पत्थरों को साफ़ कर देते हैं, क्योंकि यहाँ पर से जगह बनानी होगी, क्योंकि तभी तो ये हमारा बुलडोज़र निकल पाएगा। तो चलो भाई पहले हम यहाँ पर इस बुलडोज़र को निकालने की पूरी कोशिश करते हैं। इस मिट्टी को हटा देते हैं सारी की सारी, क्योंकि यार जब तक मिट्टी नहीं हटेगी जब तक हमारा बुलडोज़र नहीं निकल पाएगा। तो अभी हमने यहाँ पर सारी मिट्टी को हटा दिया है। और अब हम अपने बुलडोज़र को निकालने की पूरी कोशिश करते हैं। तो चलो भाई अब हमारा बुलडोज़र यहाँ पर तैयार है निकलने के लिए। तो चलो भाई हमने अपने बुलडोज़र को निकाल लिया है यहाँ पर। यार इसे पहले सीधा कर दो और अब इसके घर इसको छोड़कर आओ। तो चलो भाई हम इस बुलडोज़र को छोड़कर आते हैं इसको इसके घर। तो चलो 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 अपने घर चलो भाई बुलडोज़र। तो चलो अब यहाँ पर ये बुलडोज़र अपने घर जा चुका है। अरे यार अब ये नया वाला बुलडोज़र कहाँ पर जा रहा है। यार इस टैंक को तो हमें बचाना होगा, ये तो पूरी तरीके से मिट्टी के अंदर दबा हुआ है। तो चलो यार इस टैंक को हम अपनी क्रेन की मदद से बाहर निकाल लेते हैं। तो भाई पहले हम हटाते हैं सभी मिट्टी को। तो मिट्टी को हटाने के बाद में देखो यार पहले तो ये सभी मिट्टी को हमें साफ़ करना होगा, क्योंकि तभी तो हमारा ये टैंक निकल पाएगा। तो चलो भाई पहले हम मिट्टी को साफ़ कर लेते हैं। और यहाँ पर देखो इसके ऊपर जो मिट्टी रखी है, देखो हाँ यार अब हमारा टैंक ये चमकने लगा है कि हाँ यार टैंक है। और ये तो अभी ज़िंदा है, ठीक है। तो मिट्टी को हम हटा लेते हैं यहाँ पर से। मिट्टी को हमने हटा लिया है सारा का सारा। देखो यहाँ पर जो इस तरफ में मिट्टी लगी है पहले उसे भी हटा लेते हैं। हाँ यार अब टैंक हमारा अच्छा खासा दिखने लगा है। तो चलो अब इस मिट्टी को साफ़ करने की पूरी कोशिश करते हैं हम यहाँ पर। तो मिट्टी को हम यहाँ पर से अच्छी खास तरीके से हटा देते हैं। तो यार हमारा बुलडोज़र एकदम अच्छा काम कर रहा है, अपना मिट्टी को हटा रहा है सही तरीके से। और अब यहाँ पर रास्ता बन चुका है कि अब हमारा टैंक आगे निकल सकता है। तो चलो भाई अब हमने यहाँ पर सारी तरीके मिट्टी को हटा दिया है। और इसके पीछे वाले झाबे से अब हम यहाँ पर इस मिट्टी को भी हटा देते हैं, जो कि अभी पीछे की तरफ है। तो देखो अभी यार अब भी हमारा यहाँ पर जो ये टैंक है ये अच्छी तरीके से निकल चुका है।
और ये मट्टी अभी इसके रास्ते में आ रही है, देखो यार यहाँ पर। तो अभी चलो हम इसे भी इसके घर पर छोड़ आते हैं। तो चलो भाई जाओ अपने घर। तो अभी ये अपने घर पे जाने वाला है, तो जाओ जाओ जाओ। तो अभी देखो यार यहाँ पर क्या होने वाला है कि अभी देखो यार ये हमारा बुलडोज़र फिर दोबारा से आ रहा है। और यार अब तो हमें मिली है एक बस। तो यार ये तो बस है, इसके अंदर तो पैसेंजर भी है, छोटा भीम भी है, डोरेमोन भी है। तो चलो यार अब हमारी क्रेन इस बस की मदद करेगी। तो यहाँ पर ये क्रेन अब इस मट्टी को हटाने की कोशिश कर रही है, परंतु यार ये नहीं हो पा रहा। तो पीछे वाले झाबे की मदद से पूरी कोशिश करेंगे हम, ठीक है। तो यहाँ पर मट्टी को हटाने की पूरी कोशिश करते हैं। तो हाँ यार पहले हमें इन वाले चट्टानों को हटाना होगा। तो ठीक है भाई, चलो इन वाली चट्टानों को हम हटा देते हैं अच्छी तरीके से। और यार यहाँ पर तो अभी बहुत सारी मट्टी बची हुई है यार, इन्हें सभी मट्टी को हमें हटाना होगा। तो चलो भाई सभी की सभी मट्टी यहाँ पर से हट जाओ, क्योंकि यार अभी हमारी बस को हमें बाहर निकालना है। तो चलो भाई अभी हम बस को बाहर निकाल लेते हैं। और पहले यार यहाँ पर ये जो सभी तरीके की मट्टी है इन्हें हम पहले हटा देंगे। तो चलो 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 मट्टी हट जाओ तुम, क्योंकि यार हमें अपनी बस को निकाल लेना है यहाँ पर से। तो चलो यार मट्टी सभी मट्टी हट जाओ यहाँ पर से, चलो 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 मट्टी हट जाओ यहाँ पर से। तो अभी यार हमें मट्टी को थोड़ा साइड में कर लेते हैं, क्योंकि तभी हम अपनी बस को बाहर निकाल सकते हैं। तो देखो यार अभी ऊपर भी मट्टी रखी हुई है, इन्हें भी हमें हटाना होगा यहाँ पर से। हाँ यार जो ये ऊपर वाली मट्टी है इन्हें भी हम हटा देते हैं। और हटाने के बाद में यार अब हमारी बस एकदम अच्छी तरीके से चमक चुकी है। तो अभी हम यहाँ पर अपने बस को बाहर निकाल लेते हैं। तो चलो अभी बस बाहर निकल जाओ। हाँ यार ये बस तो अब हमारी बाहर निकल चुकी है। चलो चलो बस अब तुम चले जाओ। ओ यार ये तो पलट गई, चलो इसे फिर से सीधा कर दो। हाँ ठीक है, तो चलो बस अपने घर चले जाओ तुम भी। और अब देखते हैं कि यार अब हमारा जो ये बुलडोज़र है ये क्या करता है। तो यार ये बुलडोज़र, ओ यार ये कौन सा बुलडोज़र है, ये तो नया तरीके का बुलडोज़र है। और यार इसके नीचे भी एक बुलडोज़र फंसा हुआ है। तो यार मट्टी के नीचे भी एक बुलडोज़र फंसा हुआ है। तो यार चलो इसे निकाल लेते हैं। पहले मट्टी को हम साइड करते हैं, जैसे कि हम पहले से करते हुए ही आ रहे हैं। तो चलो भाई मट्टी को हम हटा लेते हैं धीरे धीरे करके। अरे हाँ यार तो बुलडोज़र है भाई, इसके हमें टायर भी चमकने लगे हैं। अरे हाँ तो चलो यार इन सभी पत्थरों को हम हटा लेते हैं। यार ये तो एक बुलडोज़र है। तो चलो यार इन सभी पत्थरों को हम धीरे धीरे करके सभी को हटा लेते हैं एक साथ, ठीक है। और यार अब हमारा बुलडोज़र यहाँ पर चमकने लगा है। तो अभी यार इन सभी पत्थर हटा देते हैं। तो इन सभी पत्थरों को हमने हटा लिया है। और यार अभी हमारा बुलडोज़र अच्छी तरीके से चमकने लगा है। देखो अभी यहाँ पर ये बुलडोज़र अच्छी तरीके से चमकने लगा है सारा का सारा। अब इसका आगे वाला झाबा और पीछे वाला झाबा सब चमकने लगा है, एक तरफ से पूरा चमक रहा है। तो मिट्टी को हम हटा लेते हैं और अपने बुलडोज़र को बाहर निकाल लेते हैं। अरे हाँ यार इस तरीके से ही। तो चलो भाई बुलडोज़र बाहर चलो। यार अभी तो इसके ऊपर में मट्टी रखी हुई है, तो चलो इन्हें भी हटा लेते हैं। मट्टी अब हट चुकी है। ओ भाई पीछे भी मट्टी रखी हुई है यार, इसे भी हटा लेते हैं। तो चलो हमने यहाँ पर से इस मट्टी को भी हटा लिया है। तो चलो वीडियो को लाइक। देखो दोस्तों यहाँ पर कितने सारे खिलौने हैं। तो पहले ये जेसीबी है और यहाँ पर ये बस भी है देखो हमारे पास में, और ये टैंक भी है और ये बड़े वाला बुलडोज़र भी है। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना।